बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई प्यारे प्यारे शादीशुदा कपल हैं जिनके बीच बेशुमार प्यार मोहब्बत से लेकर एक दूसरे के प्रति आदर सम्मान भी है, जो अपनी शादी ईमानदारी से निभाते हुए एक दूसरे के साथ खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। तो आखिरकार कौन कौन से हैं वो कपल्स, आइए आपको बड़े पर्दे के टॉप 6 बेस्ट कपल से मिलवाते हैं। नंबर 6, गौरी खान और शाहरुख खान। बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान और गौरी खान की जोड़ी लाखों में एक है, जो एक दूसरे पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं, हमेशा एक दूसरे के लिए स्टैंड लेते हैं, साथ ही कभी लड़ते झगड़ते भी नहीं है, जिसके चलते ये बॉलीवुड के बेस्ट कपल कहलाते हैं। नंबर 5, अक्षय कुमार और ट्विंकल खन्ना। वहीं खिलाड़ी अक्षय कुमार और ट्विंकल खन्ना ये वो कपल हैं जो एक दूसरे से अपनी खुशी चाहते हैं, कभी एक दूसरे को हर्ट नहीं करते और हमेशा एक दूसरे के साथ प्यार से मिलजुल कर रहते हैं, इसलिए ये लाखों लोगों का चहेता कपल है। नंबर 4, सैफ अली खान और करीना कपूर। माना की बेबो करीना कपूर ने सैफ के तलाकशुदा होते हुए भी उन्हें अपना हमसफर चुना, कि ये दोनों एक दूसरे से प्यार ही इतना करते हैं कि इनके लिए ना तो पहली शादी मायने रखती है और ना ही एक एज, बस इन्होंने तो बिना किसी की परवाह किए एक दूसरे को अपनाया है। नंबर 3, रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण। सिनेमा जगत की नंबर 1 जोड़ी रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण की है, जिनका प्यार किसी से छुपा नहीं है, जो एक दूसरे पर मर मिटते हैं और कभी एक दूसरे की कोई बात तक नहीं छुपाते हैं, इसलिए इस प्यारी सी जोड़ी को सभी चाहते हैं। नंबर 2, कैटरीना कैफ और विक्की कौशल। बॉलीवुड की कैट गर्ल कैटरीना कैफ और विक्की कौशल की शादी हुए अभी कुछ ही दिन हुए हैं कि ये दोनों बेस्ट कपल बनकर उभरे हैं, जो अपना हर सुख दुख एक दूसरे से बांटते हुए मुंबई के सपनों की दुनिया में हैप्पी न्यू मैरिड लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। नंबर 1, काजोल और अजय देवगन। पिछले 23-24 साल से एक दूसरे के साथ शादी की अटूट डोर में बंधे काजोल और अजय देवगन की जोड़ी वाकई कमाल है, जिन्हें मेड फॉर ईच अदर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये दोनों बने ही एक दूसरे के लिए हैं, जिनका एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं है और हमेशा एक दूसरे के साथ खुश नजर आते हैं। तो दोस्तों, बॉलीवुड में आपका फेवरेट कपल कौन है कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही से तमाम खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।